وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفقه ونفثه فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون معزز صدر جلسة مهمانان عظام علماء کرام حاضرین مجلس خواتین ملت مجھے مدارس اسلامیہ کی اہمیت اور ضرورت خصوصاً دور حاضر میں اس حوالے سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں عموماً جب کوئی ادارہ قائم کیا جاتا ہے تو اس ادارے کے قائم کرنے کے کچھ مقاصد ہوتے ہیں کچھ اغراض ہوتے ہیں کچھ اہداف ہوتے ہیں جن کو مکمل کرنے کے لیے اداروں کو قائم کیا جاتا ہے دور حاضر میں اگر آپ امت مسلمہ کا جائزہ لیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ جتنے فتنے زیادہ ہو رہے ہیں بڑھ رہے ہیں اور جتنی تیزی کے ساتھ پھیل بھی رہے ہیں اور لوگ ان سے متاثر بھی ہوتے ہیں اتنی تیزی کے ساتھ پھیلنے والے فتنوں کا مقابلہ کرنے کے لیے مسلمانوں کی ویسی کوشش نہیں ہے جیسے ہونی چاہیے آج آپ دیکھ لیں کہ سب سے بڑا فتنہ الحاد کا بے دینی کا اور اس ملک میں مسلمانوں کے مرتد ہو کر کفر کو اختیار کرنے کا اور خصوصاً خواتین میں کہ کئی لڑکیاں عصری تعلیم حاصل کرتی ہیں اور اوروں سے تعلق بنا کر اسلام کو ترک کر دیتی ہیں یہ فتنہ بہت زیادہ تیزی کے ساتھ اس ملک میں پھیل رہا ہے تو ان حالات میں مدارس اسلامیہ وہ واحد ذریعہ ہیں جہاں سے انسان کے ایمان کی اور اس کے اسلام کی حفاظت ہو سکتی ہے قرآن مجید پر آپ غور کر لیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ جو میں نے پیش کی کہ مسلمانوں کی ایک جماعت ہونی چاہیے ایک گروہ ایک جماعت کچھ طلبہ جو اس دین کے علم کو حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر دیں آئیں اور دینی علم حاصل کریں کام کیا ہوگا دینی علم حاصل کرنے کے بعد کہ جب وہ اپنی بستی میں لوٹیں اپنے قریوں کو واپس جائیں تو شاید شرک سے ڈرانے والے بن جائیں کفر سے مسلمانوں کو بچانے والے بن جائیں فتنوں سے شاید نکالنے والے بن جائیں اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں خصوصیت کے ساتھ اس کا تذکرہ کیا کہ پڑھے ہوئے طلبہ اور طالبات تعلیم حاصل کر کے اپنی بستیوں میں جاتے ہیں بے راہ روی کو دیکھتی ہیں
تو دعوت دین کا اسلام کو پھیلانے کا وہ کام کرتی ہیں، نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ایمان اور دین محفوظ ہو جاتا ہے اور مدارس اسلامیہ اس لیے بھی قائم کیے جاتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ ہماری زندگی کا مقصد دنیا نہیں ہے، دنیا میں انسان ہمیشہ رہنے کے لیے آیا نہیں بلکہ ایک خاص مقصد کے تحت اس کو بھیجا گیا ہے۔ مقصد کیا ہے؟ دولت اکٹھی کرنی، جائیداد بنانا ہے، دنیا کو حاصل کرنا ہے، شہرت پانا ہے، یا کوئی اور۔ اللہ تعالیٰ نے مقصد کو وعدے کرتے ہوئے کہا کہ انسان کو دنیا میں بھیجا کیوں گیا ہے؟ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے انسانوں کو بھیجا ہے، کیوں بھیجا ہے؟ اللہ کی عبادت کرنے کے لیے۔ اور اللہ کی عبادت کا صحیح طریقہ اگر روئے زمین میں کہیں سکھایا جاتا ہے، بتایا جاتا ہے، مقصد کو یاد دلایا جاتا ہے، یہی مدارس ہیں۔ انہی مدارس میں طلبہ کے ذریعے مسلمانوں کو سمجھایا جاتا ہے کہ تمہارے آنے کا مقصد دنیا نہیں ہے، کھانا نہیں ہے، جائیداد بنانا نہیں، کاروبار کرنا نہیں، دنیا میں ہمیشہ رہنا نہیں، بلکہ اپنا تعلق اللہ سے جوڑنا ہے، اللہ سے قریب ہونا ہے۔ صحیح بخاری کی ایک روایت ہے، مالک بن حویرث رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ہم کچھ نوجوان تھے، مدینے سے دور رہتے تھے، تو ہم مدینہ آئے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کیوں؟ دین سیکھنے کے لیے، عبادت کا طریقہ معلوم کرنے کے لیے کہ عبادت اللہ کی کیسے کی جاتی ہے، نماز کیسے پڑھی جاتی ہے، زکوٰۃ کیسے ادا کی جاتی ہے، حج کا طریقہ کیا ہے، یہ سیکھنے کے لیے کچھ نوجوان آئے دور سے، کہاں؟ مدینہ، نبی علیہ السلام کی خدمت میں۔ اور نوجوانوں کی عمریں یکساں تھیں، ہم عمر تھے، اور آپ دیکھتے ہیں کہ مدارس میں جو طلبہ دین سیکھنے کے لیے آتے ہیں وہ ہم عمر ہوتے ہیں۔ اور مدینے میں آنے کے بعد قیام کیا، کتنے دن کہا؟ 20 دن تک پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رکے رہے، 20 دن تک۔ ایک دن میں ایک تقریر سے، ایک جلسے سے اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میں دین سیکھ لوں گا، عبادت کا طریقہ معلوم کر لوں گا، ناممکن ہے، بلکہ انسان کو وقت دینا چاہیے، علماء کے پاس بیٹھنا چاہیے، حاضر ہونا چاہیے، اور ان کی صحبت اختیار کرنی چاہیے، کیوں؟ دین سیکھنے کے لیے، اس کے بغیر دین کا سیکھنا ناممکن ہے۔ نبی علیہ السلام کے پاس آتے ہیں نوجوان اور 20 دنوں تک رکے رہتے ہیں، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دین سیکھتے رہے۔ اس کے بعد 20 دن جب گزر گئے تو نبی علیہ السلام نے محسوس کیا کہ نوجوان ہیں، شادی شدہ لوگ ہیں، اور اپنی بیویوں اور اپنے اہل ویال کو چھوڑ کر یہاں حاضر ہوئے ہیں، شاید ان کو بیوی کا اور بچوں کی یاد ستا رہی ہے۔ نبی علیہ السلام بڑے مہربان تھے، کہا کہ شاید تمہیں بیوی بچوں کی یاد ستا رہی ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے جانے کی اجازت دے دی، لیکن ساتھ میں کچھ وصیتیں کی۔ کہا پہلی وصیت تو یہ کہ جو دین تم نے مجھ سے سیکھا ہے یہ اوروں کو سکھاؤ، یہ اوروں تک پہنچاؤ۔ اور نبی علیہ السلام نے فرمایا جس طرح تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے ویسے ہی تم نماز پڑھو، ویسے ہی نماز ادا کرو، کہ یہ مدارس قائم اس لیے کیے جاتے ہیں تاکہ یہاں سے لوگ دین کی تعلیمات حاصل کریں، عبادت کا صحیح طریقہ سیکھیں، اور مدارس اس لیے بھی قائم کیے جاتے ہیں۔ میرے دوستو، آج ایک غلط فہمی بہت سارے مسلمانوں میں بیٹھی ہوئی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بھی کسی ولی کا تذکرہ آتا ہے تو خانقاہ کا ایک تصور، قبر اور مزارات کا ایک تصور انسان کے ذہن میں ابھرتا ہے، اور انسان سوچنے لگتا ہے کہ شاید ولی مزار میں ملتے ہیں، قبروں کے پاس ولایت حاصل ہوتی ہے، شاید یہ تصور آج بہت سارے مسلمانوں میں پایا جاتا ہے۔ میرے محترم مسلمان دوستو، اللہ کی ولایت حاصل کرنے کا سب سے بہترین طریقہ
सबसे बेहतरीन दरिया इस्लामी मदारिस है। यहां इंसान आकर अल्लाह का वली बन सकता है, अल्लाह का कुर्ब हासिल कर सकता है, अल्लाह से करीब हो सकता है। अल्लाह का वली कौन है? अल्लाह का वली कौन है? अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में उसका तذکرہ किया कि अल्लाह का वली कौन है। दो सिफतें जिसके पास जमा हो जाएं, एक ईमान और अल्लाह का तकवा, अल्लाह से डरने वाले और अस्हाबे ईमान जिनके पास ईमान होता है वो अल्लाह का वली होता है। और अल्लाह का डर कहां पैदा होता है? कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह से डरने वाले हकीकत में उलमा है। मदारिस में अल्लाह का डर इंसान के अंदर पैदा किया जाता है। जितनी ज्यादा अल्लाह की मारिफत इंसान में होगी उतना ज्यादा अल्लाह का डर पैदा होगा, उतना ज्यादा अल्लाह का तकवा आएगा। और साथ में ईमान की यहां बातें सिखाई जाती हैं। अल्लाह पर ईमान क्या होता है, अंबिया पर ईमान क्या होता है, फरिश्तों पर ईमान कैसे होना चाहिए, आखिरत क्या दिन पर ईमान को क्या किसको कहते हैं, ये सारी चीजें सिखाई जाती हैं, पढ़ाई जाती हैं, बताई जाती हैं। कहां? मदारिस में। ये मदारिस कायम इसलिए की जाते हैं ताकि यहां से अल्लाह के वली बनकर ये तलबा ये तालिबात निकले, अल्लाह का डर इनके अंदर पैदा हो और ईमान की जो तालिमात हैं वो अपने आप में हासिल कर लें, वो अपने आप में ला लें। अगर ये दो चीजें आ जाती हैं, मालूम हो जाती हैं, मेरे दोस्तों अल्लाह का वली बन जाता है। तो मदारिस की तासीस अल्लाह से इंसान को करीब करने के लिए, हुसूले विलायत के लिए, अल्लाह का वली बनाने के लिए इंसान को, एक आम मुसलमान को ये मदारिस कायम किए जाते हैं। और ये मदारिस इसलिए भी कायम किए जाते हैं मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, मदारिस में कोई इंसान आता है, कोई तालिब आता है, अपने घर से निकलता है, जब वो घर से निकलता है तो वो अल्लाह के रास्ते में चल पड़ता है। और जो कोई अल्लाह के रास्ते में हुसूल इल्म के लिए चल पड़ता है, जन्नत का रास्ता उसके लिए आसान हो जाता है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन सलक तरीकन यल्तमिसु फीही इल्मन सहलल्लाहु लहु बिही तरीकन इलल जन्नत, जो आदमी इल्म हासिल करने के रास्ते पर अपने आप को लगा लेता है तो अल्लाह ताला जन्नत का रास्ता उसके लिए आसान कर देता है। तो हुसूल इल्म का रास्ता ये जन्नत का रास्ता है, हुसूल इल्म का रास्ता जहन्नम के अदाब से बचाने का रास्ता है, हुसूल इल्म का रास्ता अपने आप को कवर के अदाब से बचाने का रास्ता है। अगर कोई मुसलमान जन्नत का रास्ता पाना चाहता है, जन्नत के रास्ते पर दुनिया में चलना चाहता है तो उसको चाहिए कि इल्म के रास्ते को इख्तियार करे। जो आदमी इस रास्ते पर लग जाता है तो मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों वो आदमी जन्नत का रास्ता गोया के दुनिया में इख्तियार कर लेता है, अपना लेता है। और मदारिस इसलिए भी कायम किए जाते हैं, इसलिए भी बनाए जाते हैं कि दुनियावी उलूम की यूनिवर्सिटियां बहुत हैं लेकिन ये उलूम दुनिया की डिग्रियां इंसान को अच्छा नहीं बनाती, उसके नफूस का तस्किया नहीं करती, उसको अखलाक नहीं सिखाती। अखलाक इंसान के नफूस का तस्किया और दीगर सारी चीजें ये इंसान को मदारिस में दी जाती हैं, मदारिस में ये चीजें इंसान हासिल करता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के भेजने के मकसद को वादे करते हुए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को भेजा क्यों गया था? उनके नफूस का तस्किया करने के लिए, पाक करने के लिए, अखलाक की तालीम देने के लिए। इंसान के नफूस का तज़किया इन्हीं मदारिस में मुमकिन है। अगर मदारिस ना हो तो इंसान के नफूस का तज़किया ना हो पाएगा। इसीलिए आप देखते हैं कि साबिक में सहाबा नबी अलैहिस्सलाम की सोहबत में आते, अपने दिलों को पाक करते, तबईन सहाबा की मजालिस में आते बैठते, अपने दिलों को पाक करते। दिलों को पाक करने का सबसे बेहतरीन दरिया ये मदारिस है और सबसे बड़ी चीज। और आखिरी बात, ये मदारिस जितने शकूक, जितने फितने, जितने शुबहात
इंसान के दिल में जहन में पैदा होते हैं। पैदा होने से पहले मदारिस में तलबा को उनका जवाब देकर इन फितनों का कला कमा कर दिया जाता है, खत्म कर दिया जाता है, शुबहात को दूर कर दिया जाता है। बसा औकात इंसान के दिल में शुबहा पैदा होता है। नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा के दिलों में भी शुबहात पैदा होते थे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास आते और आपके मदरसे में अपने शुबहात दूर किया करते थे। शुबहात को दूर करने का सबसे बेहतरीन दरिया ये इस्लामी मदारिस है। अगर इस्लामी मदारिस न होते तो इंसान के शुबहात दूर ना होने पाते। नबी अलैहिस्सलाम के पास सहाबा आते और कहते कि दिलों में तरह तरह के ख्यालात पैदा होते हैं, तरह तरह के ख्यालात आते हैं। शैतान आता है बसा औकात शुबहात पैदा करता है, और शुबहात शैतान के बड़े खतरनाक होते हैं कि शैतान आगाज करता है हल्की चीज से, कहता है आसमान जमीन को किसने पैदा किया। इंसान सोचता है अल्लाह ने पैदा किया, पहाड़ों को पैदा करने वाला, कायनात को बनाने वाला अल्लाह। तो शैतान खुतवात को इस्तेमाल करके आखिरी खुतवे तक पहुंचता है और इंसान के दिल में शुबहा पैदा करता है। फमन खलक अल्लाह, अगर आसमान को पैदा करने वाला, जमीन को बनाने वाला, पहाड़ों को पैदा करने वाला, उनको नसब करने वाला अगर अल्लाह ताला है तो अल्लाह को किसने पैदा किया। ये शुबहा है। शैतान इंसान के दिल में ये चीजें पैदा करता है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब इस किस्म का शुबहा पैदा हो जाए, इंसान के दिल में आ जाए, उसको चाहिए कि उस शुबहे पर, सोच पर रोक लगा ले, आगे न सोचे। आगे सोचना गोया के इस्लाम को तर्क करके कुफर में दाखिल होना है, बेदीनी को इख्तियार करना। इंसान को अपनी सोच की एक हद होती है, उससे आगे इंसान अगर सोचता है तो बसा औकात दायरे इस्लाम से निकलकर दायरे कुफर में चला जाता है। सोच पर नबी अलैहिस्सलाम ने रोक लगा दी कि आगे न सोचे, अल्लाह ताला की पना तलब करे शैतान के इस किस्म के शुबहात से, और कहे आमंतु बिल्लाह, मैं अल्लाह पर ईमान लाया हूं, मेरा खालिक है, वो मेरा माबूद है, वो मेरा रब है, मुझे पैदा करने वाला, सारी कायनात को पैदा करने वाला। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, जब कभी कोई शुबहा इंसान के दिल में पैदा होता है तो उसको इजाला करने का, उसको दूर करने का सबसे बेहतरीन तरीका ये मदारिस है। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, ये मदारिस इंसान को अपने रब से जोड़ते हैं, अपने रब से करीब करते हैं, और इबादत का सही तरीका सिखाते हैं, इंसान को बाअमल बनाते हैं। अगर मदारिस ना होते तो इंसान बेअमली का शिकार हो जाता। ये मदारिस हैं जहां इंसान कोई हदीस पढ़ता है, कोई आयत की तिलावत करता है तो सबसे पहले उस हदीस पर, उस आयत पर अमल करने वाले ये मदारिस के तलबा और तालिबात हैं। इंसान को यहाँ अमल की तालीम दी जाती है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदरसे की मिसाल आप ले ले, उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की वो हदीस मारूफ है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो आदमी दिन और रात में 12 रकात नमाज का एहतमाम करता है, सुन्नतें पढ़ता है, अल्लाह ताला जन्नत में उसके लिए घर तामीर करेगा। उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी अलैहिस्सलाम के मदरसे से ये चीज सीखती है, तालीम हासिल करती है। तो उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब से मैंने इस चीज को नबी अलैहिस्सलाम की जबान से सुना, उसके बाद 12 तर्क नहीं की। फजर से पहले 2 रकात, जोहर से पहले 4 रकात, जोहर के बाद 2 रकात, मगरिब के बाद 2 रकात, ईशा के बाद 2 रकात, 12 रकात सुन्नतों का कोई एहतमाम कर ले, जन्नत में घर तामीर होगा उसके लिए। उम्मे हबीबा फरमाती हैं कि मैंने सुना, सीख लिया, उसके बाद अपनी जिंदगी में कभी इस अमल को तर्क नहीं किया। यहां अमल की तरगीब दी जाती है। एक और हदीस बयान करूंगा खुसूसन खवातीन इस्लाम के लिए। फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा जन्नती खवातीन की सरदार, घर का काम करती करती हाथ में छाले पड़ जाते, सख्त तकलीफ महसूस करती। नबी अलैहिस्सलाम के पास एक खादिम, एक गुलाम मांगने के लिए लौंडी का मुतालबा लेकर आई। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम घर में नहीं थे। अपनी बात उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास रखी, घर वापस चली जाती हैं। नबी अलैहिस्सलाम आए, उम्मुल मोमिनीन ने
कहा कि अभी आपकी बेटी फातिमा रजी अल्लाह तआला नहा आई थी। गुलाम और खादिम का मुतालबा लेकर नबी अलैहि सलाम फौरन घर जाते हैं। अली इब्ने अबी तालिब रजी अल्लाह तआला और फातिमा रजी अल्लाह तआला नहा सोने के लिए बिस्तर पर जा चुके थे, उठना चाहा, नबी ने मना कर दिया। अल्लाह के नबी अलैहि सलाम आते हैं और फरमाते हैं, क्या गुलाम और खादिम से बेहतर चीज की तरफ मैं तुम्हारी रहनुमाई न करूं? नबी अलैहि सलाम ने फरमाया, जब बिस्तर पर सोने के लिए आ जाओ 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 मरतबा अल्लाह अकबर कह लो, ये तुम्हारे लिए गुलाम और लौंडी से ज्यादा बेहतर है। अली इब्ने अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मदरसे से सीख लिया, नबुव्वत के मदरसे से इसकी तालीम हासिल की। वो कहते हैं कि उसके बाद कभी ये जिक्र मेरी जिंदगी में किसी भी रात फौत नहीं हुआ। किसी ने सवाल किया, जब आप सिफीन की रात जंग में मसरूफ थे, दुश्मनों से बरसरे पैकार थे, क्या उस रात भी आपने ये जिक्र नहीं छोड़ा? कहा, उस रात भी बिस्तर पर जंग से फारिग होने के बाद मैं आया तो उस रात भी मैंने इस जिक्र को नहीं भूला, उस रात भी मैंने इस जिक्र पर अमल किया। मेरे दोस्तों, यहां अमल की तालीम दी जाती है, इंसान को बाअमल बनाया जाता है। लिहाजा जरूरत इस बात की है कि आज मुसलमान इन मदारिस की अहमियत को समझे, याद रखें, अगर ये मदारिस ना हो तो हमारी आइंदा नस्लें मुसलमान बाकी नहीं रहेंगी। मदारिस की हिफाजत गोया के इस्लाम की हिफाजत है, लिहाजा हमको चाहिए कि मदारिस को कायम रखने और उसको आगे बढ़ाने में जो किरदार हो सकता है अदा करने की कोशिश करें। रब्बे करीम से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को इस्लामी मदारिस की अहमियत को समझने और इन मदारिस को आगे ले जाने की तौफीक अदा फरमाए, ताकि सही इस्लाम की इस मुल्क में हिफाजत हो सके और हमारी नस्लें इस्लाम पर कायम और दायम रह सकें। अल्लाह ताला हुस्न खातमा नसीब फरमाए, सोए खातमा से बचाए, जन्नत में जगह अदा फरमाए, जहन्नम और कब्र के अदाब से बचाए। आमीन। वा आखिर दुआवाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।